आधार एटीएम का आइकॉन बदल दिया गया है ताकि आप आधार पे और आधार एटीएम इजीली आइडेंटिफाई कर पाएं। आपके सुविधा के लिए आधार विड्रॉवल ट्रांजैक्शन के लिए वॉइस नोटिफिकेशन अवेलेबल है। Your AEPS transaction of 100 rupees is successful. हर एक ट्रांजैक्शन रिसीप्ट उसके ट्रांजैक्शन आईडी के नाम से सेव होगी ताकि आप उससे आसानी से ढूंढ सके। आज ही अपना ऐप अपडेट करें।